प्रिय मित्रों, नमस्कार। ज्योतिष एवं आयुर्वेद के हमारे यूट्यूब चैनल ज्योतिषाचार्य वैद्यव्यस सोनी में आपका हर स्वागत है। मैं हूं ज्योतिषाचार्य वैद्यव्यस सोनी। मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे खांसी रोग का ज्योतिषीय एवं आयुर्वेदिक उपचार, इस विषय के ऊपर। मित्रों, पहले चर्चा करते हैं ज्योतिषीय उपचार की। मित्रों, जिस भी जातक की कुंडली के अंदर बुध और चंद्रमा की स्थिति कमज़ोर हो, पीड़ित हो, तो ऐसी स्थिति के अंदर खांसी रोग होने के अत्यंत प्रबल योग बनते हैं। मित्रों, ऐसी स्थिति के अंदर चंद्र और बुध को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ही आशाजनक लाभ देने वाला रहता है। तो मित्रों, चंद्रमा को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सोमवार का व्रत करें, ओम नमः शिवाय के ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें, सफ़ेद वस्तु सोमवार को बांटें, तो इससे चंद्रमा बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और अपनी माता जी के चरण स्पर्श करें, अपनी उम्र से बड़े लोगों का आशीर्वाद लें, इससे भी चंद्रमा की पावर काफ़ी बढ़ जाती है। और मित्रों, चांदी के गिलास में जल पीने से भी चंद्रमा का जो रिजल्ट है वो बहुत पॉजिटिव हो जाता है। अब बात करते हैं बुध की। मित्रों, बुध को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हरी वस्तुओं का दान करें और हरी वस्तु स्वयं भी खाएं। जैसे इलायची बाटे प्रत्येक बुधवार को, खीरा, ककड़ी, इनका भी दान कर सकते हैं, तो इससे बुध बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और मित्रों, अगर रत्न धारण करना चाहते हैं तो चंद्रमा के लिए मोती पहने और बुध के लिए पन्ना या ओनेक्स धारण कर सकते हैं। और दुर्गे माता की पूजा करने से भी बुध काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। मित्रों, अगर बुध का बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो 1.25 kg साबुत मूंग बुधवार को दुर्गा माता के मंदिर के पुजारी को 8:15 बजे हरे वस्त्र में बांध करके दान करें, तो इससे भी बुध बहुत प्रबल हो जाएगा। इससे खांसी, श्वास, गले से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं निश्चित रूप से दूर हो जाती है। मित्रों, इसमें बुध को स्ट्रॉन्ग करने का एक ज्योतिषीय उपाय मैं आपको और बताता हूँ। इसके अंदर फिटकड़ी का यूज़ किया जाता है। फिटकड़ी 100 से 50 ग्राम लेके तवे पर डालो और उसकी भस्म बना लें। और उसकी भस्म बना करके उससे प्रतिदिन सुबह शाम मंजन करने से भी बुध बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और फिटकड़ी की जो भस्म है 250 मिलीग्राम सुबह शाम मिश्री के साथ खाने से भी बहुत ही ज़बरदस्त खांसी में, इन्फेक्शन में लाभ होता है। जिसको कुकर खांसी भी हो जाती है, कुत्ते की तरह जो खांसता है, वो भी उससे तुरंत प्रभाव से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। तो मित्रों, इसकी मात्रा कम से कम 250 मिलीग्राम रहती है, जो मिश्री के साथ भी ले सकते हैं, पानी में घोल के भी ले सकते हैं 1 कप पानी में, और या मिश्री के साथ मिला के, दोनों में से किसी भी रूप में आप ले सकते हैं। इससे खांसी में बहुत ही तुरंत लाभ मिलता है। ये ज्योतिषीय उपाय है मित्रों, और इसकी मंजन करने से भी बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। मित्रों, अब बात करते हैं खांसी रोग के आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। मित्रों, खांसी की जो सिरप आती है, इनके अंदर सरवायु कंपनी की वासैक्स नाम की एक सिरप आती है, जो खांसी के अंदर बहुत ही रामबाण काम करती है। इसके अंदर बहुत ही उच्च कोटि के आयुर्वेदिक द्रव्य मिले रहते हैं, जिसमें टंकण भस्मी है, वासाबी है, मुलेठी है, जो खांसी के लिए बहुत ही कारगर रहती है। तो मित्रों, इसका आप यूज कर सकते हो। वासाएक्स दिन में 2 या 3 बार 2-2 ढक्कन ले सकते हैं। इससे खांसी में बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलता है। मित्रों, अब मैं आपको आयुर्वेदिक शास्त्रीय ट्रीटमेंट बताता हूँ, जिसके अंदर लक्ष्मी विलास रस 125 मिलीग्राम से लेकर के 250 मिलीग्राम तक ले सकते हैं।
टंकण भस्म 250 मिलीग्राम ले सकते हैं और गोदंती भस्म 250 मिलीग्राम। इन तीनों को मिला करके एक पुड़िया सुबह शाम गर्म पानी के साथ लेंगे तो कितनी ही ज़बरदस्त खांसी हो बिल्कुल शांत हो जाएगी और सारा बलगम बाहर निकल जाता है। तो मित्रों, ये खांसी का शास्त्रोक्त नुस्खा था। अब मैं बात करता हूँ घरेलू नुस्खों की। तो मित्रों, घरेलू नुस्खों के अंदर आप हल्दी ले सकते हैं 250 मिलीग्राम, सादा नमक 250 मिलीग्राम और सौंठ 250 मिलीग्राम। तीनों को मिक्स करके एक पुड़िया सुबह शाम आप गर्म पानी से ले सकते हैं। इससे भी खांसी में बहुत ही ज़बरदस्त अच्छा लाभ मिलता है। मित्रों, मैं आपको एक शास्त्रोक्त नुस्खा और बताना चाह रहा हूँ, जिसके अंदर सीतोपलादी चूर्ण 500 से 1 ग्राम, गिलोय सत्व 300 मिलीग्राम और अभ्रक भस्म 250 मिलीग्राम से 500 मिलीग्राम तक ले सकते हैं। इस नुस्खे को एक पुड़िया सुबह शाम शहद के साथ मिला करके लेने से बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलता है और खांसी जो है तुरंत ठीक हो जाती है। मित्रों, सामान्य वे में हमें च्यवनप्राश खाना भी इसमें बहुत ही अच्छा रहता है। सरमायु कंपनी का स्वर्ण केसरी च्यवनप्राश के नाम से आता है। ये खांसी, श्वास, जुखाम के अंदर बहुत ही कारगर रहता है। तो मित्रों, इसकी आधे से 1 चम्मच आप सुबह शाम ले सकते हैं। इससे भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। तो मित्रों, ये थे खांसी रोग के ज्योतिषीय एवं आयुर्वेदिक उपचार। मित्रों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार मित्रों।